भाई साहब इस मैच में मैंने इतना स्मूथ इतना इजी क्लच किया ना कि वो क्लच देखे पागल तुम लोग नहीं, पागल मेरे टीममेट होने वाले हैं। तो बस अब देखो। God. नॉक हो गया क्या? Very good यार. Good job. भाई स्क्वाड मार दिया। थैंक्स। तो गाइस अभी रुको, अभी क्लच करने और बाकी है। इनको ऐसे ऐसे और क्लच दिखाऊंगा ना, ये देख के और भी पागल हो जाएंगे और ये मेरे फैन बनने पे मजबूर हो जाएंगे। अबे पागल किधर देख रहा है? मार, अरे दूसरा भी आ गया, मार मार।